माशाल्लाह मेरे भाई पहुँचे हैं, बड्डू भाई के पास पहुँचे हैं और आज बड्डू भाई के डेरे पे मौजूद हैं। का पहले भी एक अल्हम्दुलिल्लाह मैं बड्डू भाई के लाटे में आपको दिखाया था मेरे भाई। दोबारा बड्डू भाई ने बोला यूसुफ भाई आप आएँ, हमारे और जानवर अल्हम्दुलिल्लाह आ गए हैं और जानवर अल्हम्दुलिल्लाह भाई बड्डू भाई के दिखा रहे हैं। वीडियो मेरे भाई मुख्तसर आपको वीडियो बना के दिखा रहा हूँ। वीडियो आपने मुकम्मल देखनी होगी। सिर्फ बड्डू भाई से मालूमात लेते हैं, इसकी जानवर आपको तफसील से एक करके आपको दिखाएंगे बैक कैमरे से। और आजकल अल्हम्दुलिल्लाह रेट जो है ना बहुत घिरे हुए हैं, बहुत डाउन है। उसकी वजह क्या है, ये सारा कुछ बड्डू भाई से पूछ के आपको बताएंगे ये क्या मसला है, रेट क्यों घिरे हुए हैं और इतना मुनासिब क्यों जानवर जा रहा है और कब तक ऐसा रहेगा। बड्डू भाई से पूछेंगे इंशाल्लाह, पूरी मालूमात आपको तफसील आपको डिटेल इंशाल्लाह आपको बताएंगे, ताकि आपको आने से पहले मेरे भी कंफर्म होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए यार हम डेरा गाजी खान जा रहे जो रहे हैं, हमें कम अज़ कम उसका रेट का पता होना चाहिए। हम इतना दूर जा रहे हैं, मुंदरे लेने के जा रहे हैं, ये इस नस्ल का और इस उम्र का, इसकी क्या डिमांड होती है, कितने का जानवर यहाँ से मिलता है। मेरे भाई आपने अपने शहर से भी देख लेना और आके हमारे शहर से भी देखें, इंशाल्लाह आपको पता चलेगा। आपको पता है मेरे भाई जहाँ की नस्ल है ना, रेट वहाँ पे आपको अल्हम्दुलिल्लाह मुनासिब मिल सकते हैं। बाकी आ सकते हैं मेरे भाई बड्डू भाई के पास भी आ सकते हैं, मेरे गोट फार्म पे मुंद्रा गोट फार्म पे भी आ सकते हैं। इंशाल्लाह आपको इज़्ज़त मिलेगी। जो मेरा दोस्त मेरा भाई मेरे पास आता है ना, इंशाल्लाह मेरे भाई मुझे याद नहीं है मैं उनको कभी खाली वापस भेजाऊँ। मैं अपने भाइयों को दोस्तों को मैं खाली नहीं भेजता। आप मेरे कोई कस्टमर बन के नहीं आते, आप मेरे भाई बन के आते हैं। बाकी लेना देना और नसीब और मुकद्दर की बात होती है मेरे भाई। झूठ बोलने की मुझे ज़रूरत नहीं है मेरे भाई, क्योंकि मेरे अपने जानवर हैं, किसी के नहीं है। मुझे कोई लालच नहीं है। जहां आपका दिल मुतमईन है आप वहां से ख़रीदें। लेकिन डेरा गाजी खां में अगर आपने आना होगा ना, एक बार मुंद्रा गोट फार्म पर आप आए, इंशाल्लाह आपको यूसुफ भाई आपको खाली नहीं भेजेगा। पाकिस्तान के जितने गोट फार्म है, मेरा वादा है मेरे भाई आपसे, मैं 10,000 12,000 आपको जानवर सस्ता दूंगा। इनकी वीडियो लगाते हैं, बैक कैमरे से आपको दिखाते हैं, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। ऊपर मेरे नंबर मौजूद है, आप इन नंबर पर कॉल व्हाट्सअप करके आप आ सकते हैं। अगर मंडी से ख़रीदारी करते हैं, मंडी से मैं 200 रुपये इनाम लूँगा मेरे भाई, उसमें मेरी हर तरह की जिम्मेदारी भी होगी। बाकी बड्डू भाई से मालूमात लेते हैं। बाकी मेरे भाई बैक कैमरे से अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहे हैं, बड्डू भाई से मालूमात लेते हैं। बड्डू भाई क्या मालूमात देता है, आज कितनी जानवर लेके आया, कौन से जानवर लेके आया, किस तरह की नस्ल है, ये पूरी तफसील बड्डू भाई से है। इसी वीडियो में इंशाल्लाह पूछ के आगे आपको कंफर्म करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बड्डू भाई कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है। बड्डू भाई आज माशाल्लाह आज जानवर आपने अच्छे दिखा दिए, लेकिन दिखा दिए थोड़े जानवर दिखा दिए, इसका मकसद क्या था? क्योंकि काफी दोस्त कह रहे थे हमें छोटी सी लाट हो ना, जो 10 से 12 मुंद्रों की लाट हो, सही है, ताकि हम जब वीडियो देखे उसी वक्त हम ओके कर ले। ओके हो गया। उन दोस्तों के लिए जो वीडियो देखते हैं ना, ये ऑनलाइन कार्गो मंगवाते हैं, उन दोस्तों के लिए छोटी सी लाट है। बाकी तो 50 ले 60 ले 100 ले एट ए टाइम मिल सकता है, क्योंकि काफ़ी कॉलें आ रही थी, दोस्त कह रहे थे इस तरह की एक लाट बना के दें। बाकी मुंद्रे माशाल्लाह से सारे VIP है, बनने वाले, डबल हड्डी वाले, और इसमें हर नस्ल का मुंद्रा भी शामिल किया है हमने। बड्डू भाई कौन कौन से नस्लें हैं इसमें? ये एक कक्के आ रहे हैं, लाखे आ रहे हैं माशाल्लाह से, और ये जो है ना आप देख लें माशाल्लाह सारे वजन वेट करने वाले, इनके देखें माशाल्लाह तो बड़े बड़े टोटल बड्डू भाई तादाद के हिसाब से कितनी है? टोटल माशाल्लाह से 10 हैं। 10 जानवर तादाद के हिसाब से। अच्छा बड्डू भाई ये बताएं, आपने 10 जानवर अल्हम्दुलिल्लाह आपने दिखा दिया, इनकी उम्र कोई बताएंगे, इनके एज बताएंगे? 8 माह के हैं माशाल्लाह से, ये 8 महीने के हैं। हाँ, 8 महीने के। और जो दोस्त वीडियो देख रहे हैं ना, जो पहले राब्ता करे, कॉल करे, आज ऑफर के साथ है हमारी वीडियो। आज दिन बता दो। आज दिन है माशाल्लाह से, इतवार वाला दिन है, इतवार का दिन है, और तारीख मेरे ख्याल में कितनी तारीख है? 24 तारीख है तक। 24 तारीख, 12वां महीना, 12वां महीना, फ्रेश वीडियो। अच्छा बड्डू भाई ठीक हो गया। ऐसा इसका लाइव वेट और वजन बता सकते हैं? इस वक्त इनका वजन है, मुख्तलिफ वजन वाले खड़े, इनमें 32 kg से लेकर ना 42 kg तक खड़े हुए माशाल्लाह। अच्छा बड्डू भाई फर्ज करें अगर यही जानवर आपसे कोई भाई लेता है, किसी के नसीब में है, तो अगर यही जानवर अगर कोई नया भाई लेता है तो उनको ये थोड़ा बता दें ये कुर्बानी पे कितने के जानवर निकल जाएंगे? एक जानवर 1,10,000 1,20,000 का कुर्बानी। अगर कोई अच्छी मेहनत और खिदमत करेगा तो? हम क्या दे रहे हैं आपके सामने, ये पट्टे खा रहे हैं या पत्ते खा रहे देखिए हैं। बच्चों भाई जो लेगा तो वो तो खिदमत करेगा ना। वो तो सारी बात। अच्छा बच्चों भाई आप एक ऑफर देने लगे हैं, जब वैसे आपके पास हमेशा यही रेट होते हैं? रेट
पैसे भी कम होते हैं ना, वो दोस्त कॉलें करते हैं ऑफर के साथ जो रेट हो ना, हम उसी वक्त वीडियो देख के ओके कर लेंगे, जानवर मंगवा लेंगे कार्गो। तो उन दोस्तों के लिए छोटी सी लाट। मेरे भाई देखिए बड्डू भाई के पास पहुंचे हैं। मैं उन दोस्तों को कहता हूं जो कहते हैं यार पाकिस्तान में कोई कारोबार नहीं है, इतना हमारे पास पैसा नहीं है, हम 4-5 लाख से 2 लाख से कैसे कारोबार करें महंगाई की वजह से। मेरे भाई आप एक कारोबार कर सकते हैं। आप एक 2024 की कुर्बानी का सीज़न लगाएं, आप यहाँ के से मुंद्रा लेके जाएं, अपने शहर में आप जाके सेल करें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा। अच्छा बड्डू भाई ये बता सकते पाकिस्तान के जितनी गोट फार्म है जब मंडी हैं, कि ना आपके रेट कितना कम होता है कितना ज़्यादा होता है? 4 से 5 हज़ार रेट कम होता है। और जो दोस्त जो सोच, मैं तो 10-12 हज़ार कम देता हूँ, आप 4-5 हज़ार तक कम देते हैं। बात तो सुने, जो दोस्त हमारा जितना सोच के आता है ना उससे कम रहे, वो उसी हिसाब से हम देते हैं, किसी को मायूस और खाली नहीं भेजते। सही हो गया, गुड हो गया, अच्छी बात है। अच्छा बड्डू भाई ठीक हो गया। अगर आप लाट पूरी का रेट बताते हैं 7 है, ऐसे ही होगा ना? अगर कोई 1-2 लेना चाहे, कोई कहता है यार मैं कार्गो लेने जाता हूँ, आपके ऊपर इतबार भरोसा रखते हैं यूसुफ भाई, आप हमें ये जानवर कार्गो कर दें, क्या अदल बदल जानवर होंगे या यही उनको पहुँचेंगे? इनमें से एक जो नहीं बोला बच्चे भाई, जो बात करनी सच में करनी है, लेना तो नसीब की बात होती है। इनमें से 1 या 2 नहीं मिलेंगे, ये पूरी लाट मिलेगी, क्योंकि ऑफर वाला रेट है, ऑफर के साथ है। ठीक है बच्चों भाई, अच्छा आपकी बात बिल्कुल ठीक है। 1-2 आप कह रहे हैं नहीं मिलेंगे, पहले कह रहा, जब 1-2 नहीं मिलेंगे तो जानवर तो यही होंगे ना जो पूरी लाट लेगा। ठीक है नहीं, अगर कोई हर किसी की अपनी गुंजाइश होती है बच्चों भाई, कोई अपनी कुर्बानी के लिए 1-2 ले लेता है, क्या पता आपके सारे ऐसे जानवर सेल हो जाए, उनका रेट अलग ही होगा या एक ही होगा? लाट का एक ही रेट है, ये ऑफर के साथ वीडियो है, ये आप रेट सुनेंगे ना आपका दिल खुश हो जाएगा माशाल्लाह से। इनमें से 1-2 की नहीं करूंगा कीमत, जो दोस्त उठाएगा पूरी लाट ये उठाएगा। लाट का एक ही रेट दूंगा, रेट मुख्तसर से होगा, पूरे पाकिस्तान को चैलेंज होगी। जो रेट ऑफर है ना, मेरे आधे रेट लूंगा आज, आधा है, पक्की बात है। और देख ले मेरे भाई, आप कारोबार करें अल्हम्दुलिल्लाह, अपने कारोबार में बहुत ही फ़ायदा है मेरे भाई। मंडी में चले जाएं, आप किसी भी गोट फार्म पे चले जाएं ना, अगर मेरा वादा है मेरे भाई आपसे, अगर कोई भी आपको ऐसा रेट देना मजाक से अलावा, मेरे भाई आपको ये जानवर फ्री दूंगा, गिफ्ट समझ के आपको दूंगा। बाकी आना खुद होगा, आ जाएं अच्छी बात है, अगर नहीं आ सकते मजबूरियान तौर आप कहते हैं यार मैं कार्गो चाहिए, कार्गो का ये होगा शेड्यूल, पेमेंट बड्डू भाई कार्गो का क्या शेड्यूल होता है? पेमेंट पहले लेते हैं या आधी बाद में लेते हैं? नहीं, पेमेंट फुल लेते हैं, पहले लेते हैं सारी पेमेंट क्लियर होगी फिर आप भेजेंगे? फिर भेजें, क्योंकि मैं एक बंदा हूं। अच्छा कार्गो कहाँ पे है, पूरा पाकिस्तान में या मुख्तलिफ शहर में है? पूरे पाकिस्तान में कार्गो करते हैं आप यहीं से, क्योंकि उन दोस्तों के लिए जो बैरून मुल्क हमारे मुकीम पाकिस्तान बैठे हुए हैं ना, सही है, वो कहते हैं अब पेमेंट लगा देते हमारे फिलहाल शहर में ये जानवर भेज। सही हो गया, वो हमारी जवाबदारी होगी घर तक पहुंचाने तक जानवरों की। माशाल्लाह जो जानवर दिखाएंगे वही जानवर होंगे। आप वैसे तो कहते हैं ना कार्गो जो करता है ना ऑनलाइन धोखे खा जाते हैं अस्करा। और देख रहे हैं मेरे भाई बड्डू भाई की बात बिल्कुल ठीक है, अगर आना चाहते हैं अच्छी बात है, खुद आ जाएं। को पैसा भेजे ना जो वीडियो के अंदर मौजूद हो, बैंक अकाउंट में पैसे भेजें, अकाउंट में वीडियो के अंदर मौजूद हो, जो लाइव वीडियो का सही बात है, सही बात है। वो एक जानवर आप वीडियो कॉल पे चेक करें, क्योंकि हमारी छोटी सी लाट है। जो दोस्त वीडियो देख रहे हैं फौरन कॉल करेंगे, जो दोस्त पहले रब्ता करेगा माशाल्लाह से डील उसी के साथ करेंगे। और देख ले मेरे भाई आपको दोबारा भी माशाल्लाह आपको जानवर मेरे भी आपको दिखा रहे हैं। लोकेशन जो है ना डेरा गादी खान है, जामपुर रोड, शौरिया पोल, मुंद्रा गोट फार्म, ये लोकेशन है मेरे भाई। इस लोकेशन पे आप आ सकते हैं। वैसे गूगल मैप पे भी मेरी लोकेशन आप ट्रेस कर सकते हैं, वहाँ पे भी अल्हम्दुलिल्लाह उस लोकेशन पे भी आप आ सकते हैं। अगर आपको लोकेशन का पता ना चले तो आप गूगल मैप पे आप मेरी लोकेशन ट्रेस करके वो आप आ सकते हैं। बाकी ये जानवर इस टाइम मौजूद है मेरे भाई, और आप अगर ख़रीदना चाहते हैं अभी आप कहते हैं यार हम 1 दिन के बाद आएंगे, 2 दिन के बाद है, मुश्किल नहीं है बड्डू भाई से मैं रुकवा लूँगा, लेकिन ये होगा पेमेंट आपको टोकन देना पहले आपको जमा करना पड़ेगा, तभी रोकेंगे, क्योंकि आप हमारे पाबंद हो गए, हम आपके पाबंद हो जाएंगे। बाकी ये चीज़ मेरे मौजूद है, आप आएँ इंशाल्लाह मुनासिब रेट मिलेगा। बड्डू भाई से राय लेते हैं कि क्या डिमांड करता है। बड्डू भाई क्या डिमांड करें इनकी? लाट की एक ही प्राइस होगी ना, फाइनल बताओ, पेशी वाला बिल्कुल रेट नहीं होगा, 1 पैसे की कमी पेशी नहीं करूँगा। ठीक होगा, जो दोस्त पूरी लाट लेगा ना 2,30,000 के, 2,30,000। देखिए मेरे भाई इतना बड़े जानवर आपको 2,30,000 के, ये मेरे भी आपको ये देखें एक एक करके दिखा रहे हैं। ये चीज़ मेरे भी आप देखें, देख रहे हैं ना, चीज़ मेरे भी आपने चेक करनी होगी। आप ये देखें मेरे भी हर जानवर आपको नपवा के भी आपको दिखवा रहे हैं। ऐसा जानवर मेरे भी आप पूरी मंडी में आप हर जगह पे चले जाएं जहां आपका दिल करे। कोई भी गोट फार्म हो गया ना,
किसी भी गोल्ड फार्म पे चले जाए, आपको ऐसा कोई भी गोल्ड फार्मर आपको रेट आपको दे, आप हमें बताओ, उसकी वीडियो हमें सेंड करो, ये रेट भी ये आदमी इतने का दे रहा है। बाकी हमारी वीडियो भी आप किसी और के भी शेयर कर सकते हैं, ये जानवर और ये आदमी हमें इतने का दे रहा है, हम देने के लिए तैयार है, क्योंकि हमारे अपने ब्रीड जानवरों की मेरे भी हम जिस रेट पे भी देना चाहे अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने भाइयों को रेट दे सकते हैं। हम कहीं ख़रीद के हम आपको नहीं दे रहे। काफ़ी गोट फार्म वाले जो आपको ख़रीद के किसी व्यापारी से ख़रीदते हैं, फिर मंडी से ख़रीदते हैं, अपने पास जमा करते हैं, स्टॉक करते हैं, फिर आगे आपको देते हैं। फिर क्यों आपको पता है वो कहीं का कहीं जानवर चला जाता है, वो महंगा पड़ जाता है, क्योंकि आप भी इतना दूर से आते हैं, आप भी किराया खर्चा भरते हैं, फिर आप भी ले जाते हैं, फिर आपको महंगा जानवर पड़ सकता है। आप उसी से ले जो मालिक है इनका खुद है, जिसके अपने जानवरों जो विरासत से काम कर रहे हैं, आप उसी से खरीदें। किसी की बातों में मत है मेरे भी, अगर किसी की बातों में आप लालच करते हैं फिर आप नुकसान उठा लेते हैं। बाकी ठीक है मेरे दोस्त, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा मुंद्रा गोट फार्म, ताकि मैं आगे आपको ऐसी दिलचस्पी से आपको वीडियो दिखाता रहूँ।